हेलो हेलो मुरारी भाई। हाँ जी भाई। भाई शॉर्टकट रास्ते मत आना। क्यों, क्या हुआ? भाई उधर मैंने भूतनी देखी भाई। भूत? हाँ भाई भूतनी। पर भाई मैं तो उसी रास्ते पर खड़ा हूँ। अरे मुरारी तुम कौन? तुम्हारे गांव वाली। कौन गांव से? पीछे तो देखो। हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आपने इस वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट देखे कितने मज़ेदार और बड़े लगते रहे हैं वीडियो में। अगर आप भी एडिटिंग के वक्त ऐसी वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट डालना चाहते हैं या फिर कुछ भी अपनी वीडियो के लिए फ़नी और मज़ेदार बनाना चाहते हैं तो आप भी इन साउंड इफ़ेक्ट का यूज कर सकते हैं और ये बिल्कुल फ्री में मिलेंगे। साउंड इफ़ेक्ट बिना कॉपीराइट, कोई कॉपीराइट नहीं आएगा और कोई भी दिक्कत नहीं होगी इस साउंड इफ़ेक्ट से। जैसे कि आपने इस वीडियो में देखा कितना मज़ा आया, आपने एंजॉय करी वीडियो और आपको मज़ा आया होगा, देखने वाले को भी मज़ा आएगा और सब कुछ बड़े तरीके से समझाऊंगा इस वीडियो में। तो मिलते हैं अपनी फ़ोन की स्क्रीन के साथ। तो हेलो दोस्तों, जैसे कि हम आ चुके हैं फ़ोन की स्क्रीन पर। तो आपको जाना है गूगल पर। गूगल पर आने के बाद आपको लिखना है यहाँ पे माई स्टैंड्स। जैसे कि मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, आप देख सकते हो बिल्कुल सेम लिखना है आपको भी मेरी तरह जैसे मैं लिख रहा हूँ। स्पेलिंग एक भी मिस नहीं होनी चाहिए। और इसे लिखने के बाद सर्च करना है। पहली वेबसाइट जैसी आती है माई स्टैंड्स, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे देख सकते हो आप सभी रिंगटोन हैं। मैं एक बार आपको सुनाकर दिखाता हूँ। अरे जैसे कि आपको कोई भी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करना है तो उस पर क्लिक करें और स्क्रॉल करें। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आ जाएगा डाउनलोड MP3, तो डाउनलोड पर क्लिक करें और वो सेव हो जाएगा 2 मिनट में। आप कोई भी साउंड इफ़ेक्ट एक क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो इसी तरह से। और इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और अगली वीडियो किस टॉपिक पर हो कमेंट करके ज़रूर बताना।